अतुलम तत्र तत्तेजः सर्वदेव शरीरजं एकस्थं तदभु नारी सर्वलोकत्रयं द्विषा। सभी देवताओं के शरीरों से उत्पन्न हुआ सर्वव्यापी ब्रह्मांड व्यापी वो अतुल्य तेज जब एकत्रित हुआ तब वो नारी बना। नारी दिव्य जन्मा है, दिव्य शक्ति संपन्ना है, धरती पर ईश्वर का प्रतिरूप है नारी। और इसी संसार में कितने सारे रूप होते हैं नारी के। वो कभी पुत्री, कभी बहन, कभी पत्नी, कभी जननी, कभी बंधु भी होती है। इनमें से नारी का मां रूप सबसे अलग, श्रेष्ठ, विशाल और गहराई वाला होता है। मातृ रूप में ही नारी के जीवन पूर्णता को प्राप्त होता है। इस कथन के अवसर पर अपनी मां को समर्पित एक स्वरचित कविता आपके सामने पेश करने की आज्ञा चाहता हूं। सुनिए। तू नारी है, तू नारायणी, तू जन्मदात्री है, तू जननी, तू दुर्गा है, तू पार्वती, तू ही लक्ष्मी, तू सरस्वती, तू ही आदि शक्ति, सर्वव्यापी अतुल ज्योति। सभी घाटों में, सारे जीवों में शक्ति रूप में बसने वाली शक्ति स्वरूपिणी मां है तू, मेरी शक्ति। तू मेरी सीता मैया, तू कुंती, तू अनुसुया, ममता की तू नर्मदा, भोली मैया तू यशोदा। तेरी कोमल पावन प्यार के हजार सुहाने साक्षी रंगों से मैं रंगा। तेरी सांसों से मेरी सांस, तेरी प्राणों से मेरी प्राण। मैं सुरीली जीवा तेरे व्याकुल धड़कनों की, दौड़ती फिरती मेरे रगों में तेरी स्नेह की गंगा। इन होठों के मीठे मुस्काने, पागल मन के पागल सपने, तेरे बिखरे ख्वाहिशें जितने रंग जमाए पूरे जमाने। चलना बोलना सिखाया तूने ही, लोरियां गुनगुनाई और तूने ही माँ कहानियां सुनाई। सुकून से मैं सोता रहा जब भीगी नैनों से निहारती रही। खेतों खलियानों और मकानों में मजदूरी मेरे लिए तूने की, कड़ी धूप में जंगल से लकड़ी तूने लाई। एक ही साड़ी में साल गुजारी, नमी जमीन पर खुद सोई और अपनी आंचल में मुझे सुलाई। गहने बर्तने गिरवी लगाई, बाजार से मेरे लिए खिलौने चॉकलेट दवाई तूने लाई। नस नस में रग रग में तू ही बसी हुई है माँ। इस जीवन के हर एक पल, हर एक सांस तेरी कदरदान है माँ, मेरी भूली माँ, मेरी अच्छी माँ। मन्नतों की जन्नत तू है, नई जिंदगी की मेहनत तू है। पर आज मैं बड़ा हो गया, तेरे साए से छूट गया, तेरी कदर को भूल गया। सामने है तेरी शीतल झरने, पर भागा में तिस्नगी बुझाने। मृग तृष्णा के फिजूल बहाने, छीन ली मुझे छलनी करके तेरे दिए हुए सारे ठिकाने। तेरी चरणों के धूल हूँ, बेपनाह तेरे प्यार की फूल हूँ। फिर से मुझे अपना ले माँ, विशाल तेरे हृदय में फिर से एक बार छुपा ले माँ। तेरा साया मुद्दतों बाद में असर हो जाए, जाहिल झूठी जमाने में मुझे फिर से जन्नत मिल जाए। नास्ति मातृ समा छाया, नास्ति मातृ समागति, नास्ति मातृ समं त्राणम, नास्ति मातृ समा प्रिया। माता के समान कोई छाव नहीं है, कोई आश्रय नहीं, कोई सहारा नहीं, कोई सुरक्षा नहीं। माता के समान इस विशाल संसार में कोई जीवन दाता नहीं। साधु सज्जनों के परित्राण और धर्म की स्थापना के लिए जब जब इस धराधाम में भगवान को अवतरित होना पड़ा, उनको भी मां की जरूरत पड़ी। बिना मातृत्व के स्वयं उनका भी सृजन संभव नहीं। ईश्वर को दुनिया में प्रकट होने के लिए भी किसी मां की कोख, उसकी प्यार और परवरिश एकांत अनिवार्य होता है। कभी उन्हें माता कौशल्या की, कभी माता देवकी की, कभी महामाया की, तो कभी माता मैरी की सहारे को तलाशना पड़ा। इस भौतिक संसार में कितने सारे जीवनदायिनी प्राकृतिक रूप होते हैं जिन्हें दुनिया मां कहती है। ये धरती और धरती पर बहने वाली कई नदियां मातृ रूपिणी, मातृ नामिनी। जल की धाराएं जिसे हम नदी कहते हैं वो मां है। इसमें प्रवाहित जल भी मां है। जल से सिंचित जमीन हमारी मां है। जमीन यानी मिट्टी से उगने वाली अनाज जिसे संसार अन्न कहता है, वो परम लक्ष्मी है, पूरे जगत की मां है। मां सबसे भारी है, सबसे महान है।
देवलोक से भी ऊंची है उसकी महिमा। इसलिए वाल्मीकि रामायण के युद्ध कांड में भगवान राम ने कहा है, मित्राणि धन धान्यानि प्रजानां सम्मतानि वा जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। रूहानी सूरत ममता की मूरत है माँ। प्रेम और बलिदान की परिभाषा ईश्वरीयता की प्रतिबिंब है। सर्वव्यापी परम ब्रह्मादि शक्ति है, अनगिनत रूपों में बटी हुई है। पाप पुक्सहील किताब में रडियर किपलिंग ने लिखा है, God could not be everywhere, therefore he made man। मतलब खुदा हर जगह नहीं रह सकता, इसीलिए वो माँ बनाता है। ममता की मंदाकिनी अमृत की शाश्वत सदाबहार स्रोत सुनी है माँ। उसका थोड़ा सा प्यार भी जब मिल जाता है, मानो लगता है जैसे सब कुछ मिल गया। संतान कितनी हठी और नासमझ क्यों ना हो, कितना भी बुरा, कितना भी बेकार और अयोग्य क्यों ना हो, पर माँ कभी बुरी नहीं हो सकती। वो कभी भी किसी भी परिस्थिति में कुमाता नहीं हो सकती। देवी अपराध क्षमापन स्तोत्रम में महान प्राचीन कवि मार्कंडेय ने लिखा है, कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति। लबों पे उसके कभी बद्दुआ नहीं होती, लबों पे उसके कभी बद्दुआ नहीं होती। एक माँ है जो कभी खफा नहीं होती। रूह के रिश्तों की ये गहराइयां तो देखिए, चोट लगी है हमें और चिल्लाती है माँ। हम खुशियों में माँ को भले ही भूल जाएं, जब मुसीबत आ जाए तो याद आती है। हे जननी, मेरे अगले सारे जन्म में मुझे तेरे ही कोख से पैदा होने की सौभाग्य प्राप्त हो। हर जन्म में तू ही मेरी माँ और मैं तेरा लाडला हूँ। यही मेरी ख्वाहिश है। तेरे चरणों में शीश नमाता हूँ, तुझे कोटि कोटि प्रणाम माँ।